बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं जी आप सब। मैंने सोचा क्यों ना आज आप लोगों के साथ एक छोटा सा मिनी व्लॉग शेयर कर देती हूँ। बाहर का मौसम आप ज़रा चेक करें, खिली खिली हुई सी धूप है। पर्सनली मुझे तो ये मौसम बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। और साथ ही मैं बना रही थी शोरबे वाला सादा सा चिकन का सालन। मैंने सोचा आप लोगों के साथ इसकी रेसिपी भी शेयर कर देती हूँ। चंद से बेसिक मसालों के साथ बनता है, लेकिन इसका टेस्ट बहुत ही मज़े का होता है। आई नो कि सब अपने अपने स्टाइल से चिकन का शोरबे वाला सादा सा सालन बनाते हैं, बट मैं इस तरह से बनाती हूँ, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ इसकी रेसिपी शेयर करती हूँ। सबसे पहले ऑयल में प्याज को मैं लाइट गोल्डन सा करूँगी और उसके बाद फिर चिकन ऐड करूँगी। और ये देखें, विंडो से बाहर का खिला खिला हुआ मौसम, इस टाइम पे व्यू बहुत ही खूबसूरत आ रहा था और मुझे इतना मज़ा आ रहा था ना कुकिंग करते हुए। बस अब जैसे ही प्याज लाइट गोल्डन से हो गए तो मैं इसमें चिकन ऐड कर दूंगी और चिकन को थोड़ा सा भूनूंगी और उसके बाद फिर अदरक लहसुन का पेस्ट जाएगा। और उससे पहले मैं आपसे ये कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो आप मेरा चैनल मस्ट सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि मेरे अच्छे अच्छे व्लॉग्स आप लोगों को टाइम पर मिलते रहें। अच्छा, ये भी किसी की मदद करना है। अगर आप देख रहे हो कि कोई एक पॉजिटिव अच्छा कंटेंट बना रहा है और आपने उसका चैनल इस वजह से सब्सक्राइब कर दिया है कि चलें वो मेहनत कर रहा है और एक अच्छा काम कर रहा है, एक अच्छी चीज़ को स्प्रेड कर रहा है, तो ये भी आपने किसी की मदद कर दी ना। आज मैं बैठ के यही सोच रही थी कि मदद करने की एक पूरी एक चेन है। मतलब कोई किसकी किस तरह से मदद करता है, फिर अगला बंदा, मतलब हम सब मदद कर सकते हैं। हमेशा हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं ना कि या अल्लाह हमेशा मुझे देने वाला बनाना, लेने वाला ना बनाना। तो मैं कहती हूँ कि अगर आप गौर करें ना थोड़ा सा, तो आप देने वाले हैं, आप लेने वालों में से नहीं हैं। अगर कोई आपकी मदद कर रहा है तो आगे आप भी तो किसी न किसी की किसी तरह से मदद कर रहे हैं ना। बस हमेशा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें और शुक्र में ही बरकत है। एक तो अल्लाह ताला राज़ी हो जाता है उस बंदे से जो कि हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है, और फिर अल्लाह जब चाहता है तो उस बंदे को ज़रूर नवाजता है। और साथ साथ आप रेसिपी भी देखते जाएं। चंद बेसिक से मसाले ऐड कर रही हूँ, लेकिन ये चिकन का शोरबे वाला सालन बहुत ही मज़ेदार बनता है। सबसे पहले मैंने 2 टमाटो का पेस्ट बना के ऐड किया, साथ ही 3 से 4 ग्रीन चिलीज ऐड कर दिए और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, मिर्च, लाल मिर्च पाउडर, साथ में कोरिएंडर पाउडर ऐड किया है और साथ में हाफ टी स्पून ज़ीरा ऐड कर दिया है। और ये देखें जी, 3 से 4 लौंग ऐड कर दिए हैं, 5-7 काली मिर्चें ऐड कर दिए हैं। तो बस ये अच्छे तरीके से गोश्त को, चिकन को भूनना है। जब अच्छे तरीके से आपको पता चले कि मसाला जो है वो अच्छे से पक चुका है, बस उसमें फिर आपने पानी ऐड कर देना है। और साथ साथ हम गपशप भी कर रहे थे, साथ साथ मज़े का सालन भी बना रहे थे। अच्छा, तो ये आप लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि कौन इस तरह से सबसे पहले पहले कलेजी निकाल के खा लेता है, क्योंकि मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है। और मैं तो इस तरह ही करती हूँ, जब भी चिकन का सालन बनाना होता है तो कलेजी मैं इस तरह से पहले ही निकाल लेती हूँ। मसाला अब अच्छे तरीके से पक चुका है, तो बस इसमें मैं वाटर ऐड कर दूँगी और बस इसको फिर मैं 15 से 20 मिनट के लिए अच्छे तरीके से पका लूँगी, ताकि शोरबा भी हल्का हल्का सा गाढ़ा हो जाए और चिकन भी और अच्छे से पक जाए। बस एक बात आप जहन में रखें, अगर आप सच्चे दिल के साथ मेहनत करके कोई भी काम करते हैं, अल्लाह ताला आपको उसका फल ज़रूर देगा। कुरान पाक की आयत है ना, इन्ना मअल उसरी युसरा, बेशक हर मुश्किल के बाद आसानी है। बस इसके ऊपर आप बिलीव करें। मैं तो हमेशा यही सोचती हूँ, कोई भी मुश्किल होती है, कोई मुश्किल वक्त होता है, तो मैं यही सोचती हूँ इन्ना मअल उसरी युसरा, बेशक हर मुश्किल के बाद आसानी है। अभी अगर मेरे ऊपर कोई मुश्किल वक्त है तो आसानी ज़रूर आएगी। अगर आप सच्चे दिल से कोई काम करते हो, अगर आपकी नीयत साफ़ है, अगर आप सबके साथ हमेशा अच्छा रहना चाहते हो, आपका अंदर साफ़ है, तो अल्लाह ताला आपके साथ ही है। अगर आपका अंदर ठीक नहीं है ना, अगर आप किसी के बारे में बुरा सोचते हो, हसद करते हो, बुग़्ज़ रखते हो, तो फिर आप ये उम्मीद छोड़ दें। फिर आप, ऐसा नहीं हो सकता कि आप दूसरों के बारे में बुरा सोचते रहें और अल्लाह ताला आपके साथ अच्छा करता रहे, ऐसा फिर नहीं हो सकता। बस यही है, कोशिश करें कि हमेशा सब के लिए अच्छा सोचें, पॉजिटिव सोचें, सबका भला सोचें, तो आपके साथ ऑटोमेटिकली अल्लाह ताला भला ही करेगा। अच्छा, मैं आजकल डाइट को फॉलो कर रही हूँ। रोटी चावल मैंने ख़त्म किए हुए हैं, तो इस तरह से मैं तो सालन इस तरह से ले लूँगी। साथ में मैंने थोड़ा सा सैलेड भी बना लिया है। और इस टाइम पे फिर हम आ गए थे पार्क हल्की फुल्की सी वॉक करने, और बच्चों ने भी खेल लिया था, हल्की फुल्की हमने वॉक कर ली और फिर उसके बाद जाएंगे घर और मज़े की चाय बनाएंगे और इन्जॉय करेंगे। आई होप कि मेरा आज का छोटा सा मिनी व्लॉग आप लोगों ने इन्जॉय किया होगा। अगेन कह रही हूँ, चैनल पर न्यू है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाएं।
इंशाल्लाह अब मैं आप लोगों के साथ मिलूँगी एक और अच्छे न्यू व्लॉग के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा।